अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन कौरमा। तो ये देखें, ये चिकन है। प्याज मैंने ब्राउन कर लिया था, दही में डाल दिया। 1 प्याली मैंने दही लिया है, टमाटर लिए हैं, अदरक लहसुन लिया और साबुत मिर्ची हैं, साबुत गरम मसाला है। गरम मसाले में साबुत गरम मसाला मैंने डाल के थोड़ा सा रोस्ट कर लिया। उसमें अब चिकन डाल दूँगी। चिकन डालने के बाद इसे फ्राई करूँगी थोड़ा सा। ये देखिए चिकन रोस्ट हो रहा है, थोड़ा सा रोस्ट हो जाए तो फिर इसमें ये मैंने ग्राइंडर के जग में मैंने डाल दिया अदरक लहसुन दही प्याज टमाटर और हरी मिर्ची। ये सब ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के बाद ये मैंने चिकन में डाल दिया है। चिकन में डालने के बाद इसमें मसाले भी डालेंगे। थोड़ी देर में थोड़ा सा इसे मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें मसाले ऐड करेंगे। मसालों में है नमक मिर्च हल्दी कौरमा मसाला है और पिसा हुआ धनिया है, नमक है। ये सब चीज़ें ऐड कर देंगे इसमें और इसे भुनेंगे। तो ये देखिए, ये अच्छी तरह से मैंने मसालों को मिक्स कर दिया है। मिक्स करने के बाद इसे पकाएंगे। इसे मैंने ढक्कन दे के पका लिया था। अब इसे भून रहे हैं। अच्छी तरह से भूनेंगे जब तक ऑयल सेपरेट नहीं हो जाएगा। ये देखिए, भून अच्छी तरह से भून लिया है। देखिए ऑयल सेपरेट होने लग गया है। ये देखिए बिल्कुल ऑयल सेपरेट हो गया है। तो इसी तरह से हम भुना हुआ रखेंगे कौरमा। तो अगर मेरी आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर किया करें। ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। बेल आइकन का बटन प्रेस करना मत भूलें। उससे हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।